मध्य प्रदेश के सिवनी से एक हैरान करने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में दिखाई दे रहा है कि एक व्यक्ति रात के अंधेरे में जंगल किनारे खड़ा है और बाघ जैसे दिखने वाले जानवर का सिर सहला रहा है। इतना ही नहीं, वह जानवर को शराब ऑफर कर रहा है। वीडियो पर दावा किया जा रहा है कि यह व्यक्ति सिवनी गांव का रहने वाला राजू पटेल है, जिसने नशे की हालत में बाघ को बिल्ली समझ लिया। कथित तौर पर वह नशे में इतना धुत था कि जंगल के इस राजा को पालतू जानवर की तरह सहलाने लगा और फिर बोतल आगे बढ़ाते हुए बोला, ले भाई थोड़ा पी ले। वीडियो वायरल होते ही सोशल मीडिया पर इस पर प्रतिक्रियाओं का सैलाब उमड़ पड़ा। किसी ने कहा कि यह निडरता की मिसाल है, तो किसी ने इसे नशे में बहादुरी का नमूना बताया। कई यूजर्स ने मजाकिया अंदाज में लिखा, राजू भाई अगली बार शेर को बिस्कुट खिला देना। तो कुछ लोगों ने चेतावनी दी कि ये नशे में किया गया स्टंट नहीं, मौत से खिलवाड़ है। बताया जा रहा है कि राजू पटेल देर रात दोस्तों के साथ ताश खेलने के बाद नशे में घर लौट रहा था। रास्ते में उसे सड़क किनारे कुछ हिलता हुआ दिखा। उसने नजदीक जाकर देखा और उस पर हाथ फेरना शुरू कर दिया। वीडियो में वो बोतल बाघ की ओर बढ़ाता दिखता है, लेकिन बाघ उसे सूंघकर आगे बढ़ जाता है। हालांकि इस पूरे मामले में पेंच टाइगर रिजर्व के अधिकारियों ने बड़ा बयान दिया है। रिजर्व के डिप्टी डायरेक्टर रजनीश कुमार सिंह ने वायरल वीडियो को पूरी तरह फर्जी बताया है। उनका कहना है कि ये वीडियो ना तो पेंच टाइगर रिजर्व के इलाके का है और ना ही इसमें दिख रहा जानवर असली बाघ है। उन्होंने कहा, वीडियो की सच्चाई की जांच होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह की गलत सूचनाएं लोगों में भ्रम फैलाती है। वन विभाग ने सभी ग्रामीणों और पर्यटकों को सख्त चेतावनी दी है कि बाघ या अन्य जंगली जानवरों के पास जाने की कोशिश जीवन के लिए बेहद खतरनाक हो सकती है। पेंच इलाके में इस साल मानव बाघ टकराव के कई मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें कई लोगों की जानें भी जा चुकी है। ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल भी उठ रहा है कि आखिर एक बाघ किसी आदमी के साथ इस तरह से कैसे खेल सकता है। इसलिए कुछ लोग इसे AI वाली वीडियो भी बता रहे हैं। ऐसे में आप इन मामलों पर क्या सोचते हैं, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें, ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।